चलिए दोस्तों, इस गेम का नाम ग्रैंड थीफ ऑटो 3 है। मैं आपको दोस्तों इसका पहले गेम प्ले दिखा देता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो दोस्तों इसके अंदर आपको हैक भी मिलेगा, अनलिमिटेड आर्मर मिलेगी और आपको सब कुछ अनलिमिटेड मिलेगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कि हम इसे कैसे डाउनलोड करें। तो दोस्तों सबसे पहले आपको एक ऐप की जरूरत होगी जिसका नाम हैप्पी मोड है। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको उसका लिंक दे दूंगा। सबसे पहले आपको लिखना है GTA। यहाँ पे दोस्तों आपको हर गेम के हैक मिलेंगे। इधर ग्रैंड थीफ ऑटो 3 मैंने पहले से इसको इंस्टॉल कर रखा था, मैं इसे इंस्टॉल नहीं करूँगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना।